साहेब बोलो सतगुरुदेव जी की जय। सभी भक्तात्माएं कृपया ध्यान से सुने। जिन भी भक्तात्मा को सतगुरुदेव जी के दर्शन करने हैं उन सभी भक्तात्माओं से प्रार्थना है दर्शन स्थल के पास आकर लाइन बना लें। जिन भी भक्तात्मा को सतगुरुदेव जी के दर्शन करने हैं उन सभी भक्तात्माओं से प्रार्थना है दर्शन स्थल के पास आकर लाइन बना लें।